हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शौकत और आज मैं डिस्कस करूंगा एक होम्योपैथी मेडिसिन जो कि स्नोरिंग या नींद का टाइम में जो कराटे आते हैं, नॉइजी ब्रीदिंग, एफोनिया, इसके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। ये मेडिसिन है आरईपीएल का स्नोरिन मेडिसिन। आरईपीएल का स्नोरिन एक होम्योपैथी मेडिसिन है जो कि नींद का वक्त जो नॉइजी ब्रीदिंग होते हैं, खराटे आते हैं, जिसके लिए दूसरों को सोने में तकलीफ होते हैं, एक होम्योपैथी दवाई है और जिसके इंग्रेडिएंट में है लेमना माइनर मदर टिंचर, पल्सेटिला मदर टिंचर, ओपियम 30 पोटेंसी। लेमना माइनर और ओपियम 2 ml क्वांटिटी में है और पल्सेटिला मदर 1 ml क्वांटिटी में है। और ये मेडिसिन खाने का मेडिसिन है। 10 से 15 से 20 बूंद, थोड़ा सा 1/4 कप 1/4 कप पानी लेके उसमें डाल के आपको खाना है दिन में 2 बार। 15 या 20 बूंद 1/4 पानी में डाल के उसको खाना है दिन में 2 बार, सुबह शाम। ये एक होम्योपैथी दवा है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई भी इसे ले सकते हैं। और ये इसको बनाया गया है आरईपीएल कंपनी, जो कि एक बहुत ही जाने माने होम्योपैथी और आयुर्वेदिक दोनों ही मेडिसिन बनाते हैं। और इसका इंडिकेशन लिखा हुआ है स्नोरिंग, नॉइजी ब्रीदिंग ड्यूरिंग स्लीप, पुअर नाइट स्लीप, ब्रीदिंग थ्रू माउथ इंस्टेड ऑफ नोज। मतलब जिसको भी सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, नींद में खास करके मुंह से सांस लेना पड़ता है, नेसल ब्लॉकेज है, लेकिन ये स्नोरिंग के टाइम में, नींद का टाइम में, लेकिन किसी को अगर सर्दी खांसी ठंडा लग के नाक बंद हो जाए तो ये दवाई काम नहीं करेगा। ये सिर्फ स्नोरिंग के लिए, सर्दी हुआ नाक बंद हो गया, ये नाक बंद सर्दी के लिए, नाक बंद खोलने के लिए दवाई नहीं है। ये सिर्फ नींद में जिसका स्नोरिंग होता है, खराटे आते हैं, उसी के लिए दवाई अच्छी काम करेगा। और इसका प्राइस है 154 रुपीज़। इसे आप किसी भी होम्योपैथी दवा की दुकान में आपको मिल जाएगा। और ये आरईपीएल, कुछ आयुर्वेदिक दुकान में भी आरईपीएल मेडिसिन रखते हैं, क्योंकि ये आरईपीएल होम्योपैथी और आयुर्वेदिक दोनों ही, इसका दोनों डिवीज़न है, होम्योपैथी डिवीज़न, आयुर्वेदिक डिवीज़न। आयुर्वेदिक दुकान में भी ये मिलेगा और होम्योपैथी दुकान में भी ये दवाई मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, अगर आप लोग को और भी कुछ सवाल है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं आप लोग का कमेंट्स का जवाब देने की कोशिश करूँगा। थैंक यू।